जब किसी से प्यार करते हैं तो दिन रात उसकी बातें करते हैं, पर मैं तुमसे इतना प्यार करता हूं माँ कि बयां करने के लिए शब्द कम पड़ जाए। सोचता था लड़कियों से प्यार करना, उन्हें प्रपोज करना, जीने मरने की कस्में खाना, ये सब टाइम वेस्ट है। पर जब से तुम्हें देखा है माँ, जिंदगी भर टाइम वेस्ट कर सकता हूं। आई एम इन लव विद यू। हाँ कहो या ना कहो, मेरा फ्यूचर जो भी हो, you'll always be a part of my life.